आए थे यहाँ तो क्या क्या दिक्कत था आपको? दिक्कत तो यही कि धात के शिकायत है, लीवर के शिकायत है। अच्छा तो हमारा खोखी हफ्ता है ना, सेकर शिकायत है। यहाँ आने के बाद जो दवा खाए तो आराम मिला आपको? हाँ आराम तो ढेर। कितना दिन में आराम मिल गया? आराम तो 15 दिन मिल गया ना। इसको जरा हटा करके हंस के दिखाई जरा वहाँ, तब जरा ना आदमी अति करेगा। समझ गया? बहुत बढ़िया है ना, पहले से अच्छा लग रहा है ना सब चीज। आराम मिल गया ना। लोग कहता है धीरे धीरे ठीक होगा ना, 15 दिन में इतना सुधार हो गया है। 3 को मतलब प्रॉब्लम है तो थोड़ा थोड़ा कैसे मैंने ज्यादा खाना खा ले तो वही आपको खाना थोड़ा थोड़ा खाना है, 3 बार करते हैं। ज्यादा खाना खा लेकिन तो थोड़ा थोड़ा करना, जैसे पचे उसके बाद फिर खाइए, फिर पचे ज्यादा नहीं। 3 रोटी खाइए एक बार में सुबह में, और 3 रोटी दोपहर में, और 3 रोटी शाम में। कमजोरिया वो होगा कमजोरी के लिए बता रहे हैं कि 3 रोटी सुबह, 3 रोटी दोपहर, 3 रोटी शाम में। 9 रोटी खाइएगा एक बार में, खाइएगा नहीं, लेकिन 3 रोटी खाइएगा तो 3 बार में खा जाइएगा। 3 रोटी खाइएगा ना, 3 बार में 9 रोटी खा जाइएगा, लेकिन एक बार में नहीं खाइएगा। खाना खाइएगा तब ताकत आएगा, दवा खाते रहिए। बहुत सुंदर है। आपको जो बताए हैं उनको आप नाम ले लीजिएगा, कौन आपको बताए हैं। घर पूछ रहे हैं, इनका एड्रेस कहाँ है? एड्रेस पूछिए तब ना। अच्छा, नवादा जिला नवादा है। चलिए, बहुत सुंदर बात है।